जुकाम, खांसी, बुखार से पीड़ित लोगों के लिए कलेक्टर के निर्देश पर किया जा रहा है घर घर सर्वे। इंसिडेंट कमांडर के नेतृत्व में गठित दल हर घर पहुंचकर बीमार व्यक्ति के ले रहे हैं जानकारी, दवाएं करा रहे हैं उपलब्ध। जिला कलेक्टर प्रकाश राजपुरोहित के निर्देश पर कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने और कॉलोनियों में रहने वाले बीमार लोगों को सुलभ उपचार मुहैया कराने के उद्देश्य से घर घर सर्वे अभियान बुधवार से शुरू हो चुका है। गुरुवार को निगम उपायुक्त तारामती वैष्णव ने पुलिस लाइन शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी चिकित्सक से मिलकर अभियान की मॉनिटरिंग की। उन्होंने बताया कि अभियान के अंतर्गत प्रत्येक परिवार का सर्वे इंसिडेंट कमांडर के माध्यम से गठित दल कर रहे हैं। दल में स्थानीय बीएलओ, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आशा सहयोगियों को शामिल किया गया है, जो जुकाम, खांसी, बुखार वाले मरीजों को चिकित्सक द्वारा लिखी गई दवाइयों का प्रिस्क्रिप्शन देंगी। जिन मरीजों में गंभीर लक्षण होंगे उन्हें नज़दीकी पीएचसी के मोबाइल नंबर भी दिए जाएंगे ताकि वे तुरंत चिकित्सक से संपर्क कर सकें। इन्फ्लुएंजा वाले लक्षण होने पर उन्हें घर पर ही दवाएं उपलब्ध करा दी जाएंगी। मोहन वॉच एंड मोबाइल अजमेर शहर में 4 प्रतिष्ठान, आपकी अपनी मोबाइल की दुकान। हेलो एवरीवन, मैं मोहन वॉच एंड मोबाइल पे आपका सभी का स्वागत करता हूँ। मेरी अजमेर में 4 दुकानें हैं। आप कहीं भी जाइए, आपको सभी जगह सेवा भरपूर मिलेगी। आ जाइए मोहन वॉच एंड मोबाइल पे, आपकी अपनी दुकान, जहां आपको मिलेंगे हर ब्रांड के लेटेस्ट मोबाइल और एक्सेसरीज, वो भी सबसे कम और किफायती दरों पर। मोहन वॉच एंड मोबाइल, कचहरी रोड, नसीराबाद रोड, वैशाली नगर और स्टेशन रोड, अजमेर। एक्चुअली अभी जो भी कोरोना की जो भी निरंतर केसेस बढ़ते जा रहे हैं, इसमें जिला कलेक्टर महोदय द्वारा एक निर्देश दिए गए थे, जिसमें हर हाउस होल्ड का सर्वे किया जाएगा और जो भी इसका प्रिस्क्रिप्शन है, पैरासीटामोल, एजिथ्रोमाइसिन, लिवोसिट्रेजिन और मल्टीविटामिन का, ये अगर किसी भी घर में सर्वे के दौरान अगर सदस्य उसके मेंबर द्वारा बताया जाता है कि हमारे घर में आईएलआई सिम्टम्स वाले कोई है, लक्षण वाला कोई सदस्य है, तो उसको इस तरह का प्रिस्क्रिप्शन उस टीम के द्वारा दिया जा रहा है। साथ ही उस घर में जो भी यहाँ पीएचसी के संबंधित जो सदस्य हैं, जो डॉक्टर हैं, या पीएचसी का जो लैंडलाइन नंबर है, वो भी उन लोगों को दिया जा रहा है कि यदि आपको कोई परेशानी हो तो आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, और ज़्यादा अगर कोई सीवियर सिम्टम्स है तो आप पीएचसी पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।